أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا العالمين للتراب مقدمه الفداء اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم اذ أبى الفتية الى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا درود بھیج محمد و آل محمد کی ذات اقدسہ پر اللهم صل على محمد و آل محمد عجل فرجهم سورہ مبارکہ کہف کی آیت نمبر 10 کی تلاوت کا شرف حاصل ہوا اس میں اصحاب کہف کی ساری داستان ہے جب قرآن میں یہ آیت آئی ہے تو اسی سے ہی تقریباً ایسے سمجھیے کہ اصحاب کہف کی داستان شروع ہو رہی ہے قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ جوان جو بھی جوان تھے جب انہوں نے غار میں پناہ لی تو انہوں نے اپنے رب کے حضور دعا کی وہ دعا کون سی تھی یہ والی کہ ربنا آتنا من لدنک رحمہ کہ یا اللہ اے ہمارے رب ہمیں اپنی طرف سے رحمت عطا کر اپنی خاص رحمت ہمارے شامل حال فرما اور اگلا حصہ وَحَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا اور ہمیں ہمارے مقصد میں کامیاب فرما کامیابی دے بہت بڑی دعا ہے کیونکہ انہوں نے سارے معاشرے کے ساتھ ساری سوسائٹی کے ساتھ اس حکومت کے ساتھ ٹکر لی تھی اور انہوں نے یہ دعا کی کہ ربنا آتنا من لدنک کہ اپنی طرف سے ایک رحمت ہم پر نازل کر اور ہمیں ہمارے مقصد میں کامیاب و کامران فرما بہت خوبصورت دعا ہے تو کبھی کبھی قنوت میں پڑھا کریں یہ ربنا آتنا من لدنک رحمتم وَحَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا قرآنی دعائیں قنوت میں ہم سب کوشش کریں پڑھیں اب وہ افراد یہ بات یاد رکھیے کہ ایک سوال پوچھتا ہوں وہ آپ سب اس کو اس کی تائید کریں گے جواب بھی دیں گے اور تائید بھی کریں گے کہ ایمان اور عقیدے کا تعلق کوئی ایج سے تو نہیں ہے یعنی جس کی زیادہ ایج ہو اس میں وہ زیادہ ایمان والا ہو ایسا ہے کوئی نہیں ہو سکتا ہے چھوٹی ایج کا ہو اس میں ایمان زیادہ ہو عورت اور مرد میں بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ مرد زیادہ با ایمان ہے خاتون نہیں بعض اوقات خاتون با ایمان ہے مرد ایمان والا نہیں ہے یا مرد ہے خاتون نہیں ہے یہ یا کبھی کہہ سکتے ہیں کہ جو افریقی ہیں وہ ایمان والے نہیں ہیں اور ایشین ایمان والے ہیں یورپین ایمان والے ہیں نہیں کچھ بھی نہیں کہہ سکتے بس ایمان کا تعلق قلب سے ہے ہو سکتا ہے کہ ایک نوجوان ہو جوان ہو اور اس کا قلب دل منور ہو بس یہ چیز ہمیں کربلا میں بھی شہیدوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ حضرت قاسم علیہ السلام کہ جن کی عمر کتنی تھی مختلف روایات ہیں جو ہیں معمولاً ہمیں پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں اور کتابوں میں بھی دیکھتے ہیں وہ مشہور 13 سال ٹھیک یہ نوجوان تھے اس کا مطلب ہے اور اب تصور کیجئے جو ہماری جماعت کے 13 سال والے لڑکے ہیں وہ دیکھئے اور ان کا ہم لوگ مینٹل لیول دیکھیں اور معصومین کے تربیت یافتہ نوجوانوں کا مینٹل لیول دیکھیں پھر اب کمپیئر کریں آج بھی جس شہید کا تذکرہ کرنے لگے ہیں وہ بھی نوجوان تھے کون تھے یہ شہید محمد حسین فہمیدے فارسی والے فہمیدے کہتے ہیں ہم لوگ اردو والے فہمیدہ بولتے ہیں صحیح دیکھئے ایج کتنی ہے 1967 ڈیٹ آف برتھ اور 1980 شہادت کی ڈیٹ ہے کتنے سال کے 13 سال کے 13 سال میں شہادت عجیب لگتا ہے سوال بھی ذہن میں اٹھتے ہیں کہ اتنے بچوں کو شہید کروا دینا یہ کیا ہے اس کا جواب انشاءاللہ بیچ میں کوشش کروں گا کہ دوں آیا ان پر جنگ واجب ہے یا نہیں ہے انہوں نے یہ کیوں شہید ہوئے یہ مختلف قسم کے وسواس ہوتے ہیں جو ہمارے ذہنوں میں ہوتے ہیں تو اس کو ہم لوگ کو ذہن میں رکھیے یہ شہید محمد حسین فہمیدے ان کی شخصیت کے بارے میں تھوڑا سا اس کو انٹروڈکشن کرواتا ہوں کہ ان کا نام محمد حسین ہے محمد حسین اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے والد کو امام حسین علیہ السلام سے خاص عشق اور عقیدت تھی
और इनकी पैदाइश भी मुहर्रम में हुई, इसीलिए इनका नाम मोहम्मद हुसैन रखा गया। यहाँ भी हम देखते हैं मोहम्मद हुसैन, हमने नहीं देखा किसी बच्चे का नाम या बड़े का नाम मोहम्मद हुसैन है किसी का, नहीं है। कोशिश करें कि आहिस्ता आहिस्ता ये नाम आए जो जिक्र हो रहे हैं, अभी थोड़ी देर पहले भी जिक्र हुआ। इस बच्चे के हवाले से ये था कि इस बच्चे में जैसे ही बच्चगी में ही इनकी ख़ास आदात थी, ख़ास एक एक्टिव होना, ख़ास एक समझदार होना, खुश अखलाक होना, बालिग होने से पहले ही नमाज पढ़ना, नमाज की पाबंदी, नमाज नहीं छूटती थी, अगरचे वाजिब नहीं थी इस पर, लेकिन फिर भी इतनी पाबंदी से नमाज का पढ़ना, या अपने वालिदैन का एक्स्ट्राऑर्डिनरी एहतराम करना, रिस्पेक्ट करना, ये बचगी से ही इस नौजवान में ये चीज़ें थीं। और एक और चीज़ के ये उस वक्त आप देखें 1979 में इनकलाब आया है, और ये इनकलाब से पहले ही जब बिल्कुल बच्चा 10-11 साल के थे ये, तो उस इनके बारे में है कि ये इन्होंने उस टाइम इनकलाब के आखिरी अय्याम थे, और उसके बाद यानी इनकलाब की तहरीक उरूज पर थी और फिर इनकलाब आने वाला था, तो ये रेडियो पर भी मुख्तलिफ जगहों पर भी सुनते रहते थे कि इनकलाब आएगा, शिया सारे इकट्ठे होंगे और इसको लीड करने वाला एक मुजतहिद है इमाम खुमैनी है। तो इस बच्चे की हमेशा से यही ख्वाहिश, इसने यही सुना हुआ था 9-10 साल से। इनके बारे में है कि उस टाइम शाह का ज़माना था, आखिर पर बहुत ज़्यादा वो डिक्टेटर था और बहुत ज़्यादा जुल्म करता था, लेकिन उसके बावजूद ये बच्चा इमाम खुमैनी के पोस्टर और इनकलाब और इस्लाम और शियत के पोस्टर बाहर दीवारों पर चिपकाता था, डरता नहीं था ये बच्चा। और इससे पूछा गया, इसने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि जो भी मेरे रहबर की ख्वाहिश है मैं वो काम करूँ और कोई काम ना करूँ, बच्चगी से ये शऊर होना ये बड़ी बात है। तो इसकी ख्वाहिश ये थी कि मैंने सुना है रेडियो में, हर किसी के पास टेलीविज़न भी नहीं होता था उस ज़माने में, 80s में, 79 या 78 में, ये बुज़ुर्ग हमारी गवाही देंगे कि उस टाइम इक्का दुक्का होता था किसी के पास जो बहुत अमीर होते थे, वरना अक्सर के पास रेडियो होते थे। तो ये रेडियो पर इन्होंने सुना हुआ था इमाम खुमैनी का नाम, लेकिन ये चाहते थे कि मैं देखूँ उन्हें। जब इनकलाब आ गया 79 में, तो जब इमाम खुमैनी फ्रांस से वापस आए, तो ये उस दिन इनको तकलीफ़ थी, इस वजह से ये नहीं जा सके। उसके बाद बाकायदा ख्वाहिश पर कि इनकी बड़ी तड़प थी कि मैं देखूँ जाके कि वो कौन है जो इसके बारे में हम इतनी ख़बरें सुनते रहे, वो कौन मुजतहिद है, वो कौन लीडर है। फिर कहते हैं कुम ये गए, और एक वो था इमाम खुमैनी की जब कोई स्पीच थी तो उसमें जाके इन्होंने देखा, तो इतनी एक तड़प थी एक बच्चे को, इतना शौक था इसे। तो ये चीज़ जो है हम लोगों को जहन में रखनी है। आगे ये तस्वीर देखिए शहीद की, जो स्टोरी है मैं स्टार्ट से नहीं कर रहा हूँ, मैं जो है आखिर से कर रहा हूँ, क्योंकि जो वो चीज़ें जो हमारे लिए लेसन बनती हैं उसको डिस्कस करना है। मैं सारी स्टोरी अव्वल से नहीं, बचपन से, और इतना ही काफ़ी है। वो ये कि जब इस नौजवान ने, जब 13 साल के थे, 13 साल से पहले रेडियो पर ही ये सारा मैसेज शुरू से ही ये सुनते रहे थे, और इनकलाब आने के एक साल के बाद ही तकरीबन जंग शुरू हो गई थी। सद्दाम ने, हम नहीं कहते कि इराक और ईरान की जंग, क्योंकि इराक देखिए आप ईरान के साथ है, इसी तरह जो मिल्लतें होती हैं शिया के साथ है। उस वक्त हम लोग हमेशा यही कहते हैं कि ये बास हिजबे बास पार्टी थी सद्दाम की, कि वो जो कम्युनिस्ट थे उनका कोई दीन ईमान नहीं था, सद्दाम था मसलन, सद्दाम और उसकी पार्टी वो ईरान के अगेंस्ट में लड़ रही थी, वो इनकलाब के अगेंस्ट में लड़ रही थी। तो हमेशा हम लोग कहते हैं कि सद्दाम की आर्मी, नहीं कहते इराक की आर्मी, इराक में तो बहुत अच्छे अच्छे लोग भी मौजूद हैं। तो इस नौजवान ने ये चीज़ सुनी हुई थी कि जंग के बारे में इमाम खुमैनी ने कहा है कि वो अफराद के जिनमें कुदरत है वो जाके जंग लड़ें, जिनमें कुदरत है उन पर वाजिब है कि वो जाके जंग लड़ें। इसीलिए ये बालग नहीं थे, 13 साल के थे, 12-13 साल के थे, तो ये जो है वो जंग लड़ने के लिए पहुँच गए, सही, घर से निकले और पहुंच गए। तो उन्होंने जो सिस्टम होता है आपको पता है कि बच्चे नहीं जा सकते, नौजवान भी नहीं जा सकते, एक एज चाहिए होती है, मिनिमम 15 इयर्स का हो, बालिग हो, उसके बाद इख्तियार होता है उसे। तो ये 13 साल की में ही पहुंच गए। जब पहुंच गए तो वहाँ जो भी कमांडर थे उन्होंने इनको वापस घर भिजवाया, उन्होंने कहा कि आप छोटे हो अभी, आप जाओ, आप नहीं लड़ सकते हो। तो ये इनमें जोश जज्बा बड़ा था, बहरहाल उनका नहीं जाओ, एक आर्मी वाले को, एक सिपाही को, पासदार को भेजा इनके साथ, इनके घर तेहरान छोड़ कर आए। जब आए घर में तो
वो जो सिपाही इनके साथ था, सोल्जर जो इनको छोड़ने आया था, तो उसके पास एक लेटर भी था इनकी माँ के नाम कि ये आप साइन करें, ऐसा ना हो कि ये बाद में दोबारा आ जाए, फिर हमारी कोई गारंटी नहीं है कि कहाँ जाए, कुछ हो, आप कहें ये कहाँ गया बच्चा, तो आप साइन करें। तो इन्होंने वो लेटर ले लिया। इसी नौजवान ने कहा कि मेरी माँ जो है वो पढ़ी लिखी नहीं है, मैं इनकी तरफ से साइन कर देता हूँ, लेकिन मैं एक शर्त लगा रहा हूँ। वो शर्त ये है कि अगर इमाम खुमैनी ने यह कहा कि सब पर जंग वाजिब है, सारा ईरान तैयारी करे, तो फिर मैं ये तुम्हारी बात कबूल नहीं करूँगा, मैं दोबारा पहुँच जाऊँगा। फिर साइन भी खुद से कर दिए इन्होंने। तो ये चीज़ इसको भी जहन में रखिए। अब इनमें जंग की तड़प इतनी ज़्यादा थी, जंग यानी अगरचे बच्चे नौजवान था, देखिए शक्ल से भी पता चल रहा है कि वो कुछ वो ज़्यादा नहीं है एज के हवाले से भी। कुछ दिनों के बाद ही ये वालिदैन है, इस फादर एंड मदर, वालिदैन है शहीद फामीदे के, मोहम्मद हुसैन फामीदे के वालिदैन है, शहादत के बाद है, यानी अब थोड़ा सा पहले की पिक्चर है, उस ज़माने की नहीं है। कुछ दिनों के बाद ही इनकी तड़प इतनी ज़्यादा थी कि वालिदैन ने कहा कि जाओ रोटी लेकर आओ, पैसे दिए कि जाके रोटी लेकर आओ। ईरान में ये रिवाज है कि वो घरों में नहीं पकाते, बाहर तंदूरों से लेते हैं। तो ये गए और इनकी अपने दोस्त के साथ सेटिंग थी, और दोस्त को कहा कि ये रोटी तुम मेरे घर में ले जाओ और उनको बताना कि मैं जंग पर चला गया हूँ, ठीक। तो और उनको एक दो दिन ना बताना, फिर बाद में बता देना कि वो तो निकल गया है जंग पर, यानी 12-13 साल का नौजवान और उसको इतनी ज़्यादा तड़प कि मैं जाऊँ किसी तरीके से शहीद हूँ। जैसे ही वो गए, किसी गाड़ी में छुप के गए, पहले वो जो सेंटर होता है वहाँ गए, वहाँ पर गए तो उन्होंने कहा कि तुम नहीं जा सकते, तुम बच्चे हो। तो इन्होंने कहा नहीं, मैं बहुत बहुत बड़े बड़े काम कर सकता हूँ। उन्होंने कहा कुछ भी हो, अभी जब तक आप 15 साल के नहीं होते तुम नहीं जा सकते। बहरहाल ये बहुत ज़्यादा, एक किसी अफसर के पास गया, दूसरे के पास गया, कोई भी नहीं मानता था, तुम बच्चे हो भी नहीं जा सकते हो। पर इन्होंने इतना ज़्यादा गिरिया किया, इन्होंने कहा ठीक है मैं जाऊँगा, आगे वो जो महाज होता है, फ्रंट लाइन होती है, उस पर नहीं जाऊँगा, पीछे जो भी खिदमत थोड़ी बहुत मुजाहिदों की करनी होती वो मैं करता रहूँगा। बहरहाल किसी भी बहाने से इन्होंने अपने अफसरों को वहाँ बड़ा रो के कायल कर लिया उनका। बहरहाल किसी तरीके से ये वहाँ पहुँच गए। अब जहाँ पहुँचे वहाँ, जहाँ पूरी आर्मी होती है, फिर उसके बाद आगे फ्रंट लाइन पर भेजते हैं, तो वहाँ पर भी इन्होंने कहा कि मुझे भी इजाज़त दी जाए मैं आगे जाऊँ। उन्होंने कहा नहीं, तुम पहले बड़ी मुश्किल से तुम्हें यहाँ तक के लिए कहा, आगे तुम नहीं जा सकते हो। तो इन्होंने बड़ा ज़ोर शोर मचाया, बहरहाल नहीं जाने दिया, कुछ तो सब्र किया इन्होंने। लेकिन उसके बाद जब देखा कि सब मुजाहिदों को उनके वेपन दे रहे हैं, क्लाशनकोफ और जो भी वेपन था वो सबको एक एक को दे रहे हैं, पर इनको नहीं मिला क्योंकि ये छोटे हैं, आगे नहीं जा सकते, अगर कोई खिदमत करनी है तो यही मुजाहिदों की खिदमत करें। तो इन्होंने अपने अफसर से कहा कि आप मुझे इजाज़त नहीं दे रहे, लेकिन मैं अपना आपको दिखाऊँगा कि मैं छोटा नहीं हूँ, मेरे में पावर है। तो उन्होंने कहा मैं नहीं कह रहा हूँ तुम्हें पावर नहीं है, तुम्हें पावर है लेकिन अभी तुम्हारी एज नहीं है। भले इन्होंने जब ये देखा कि मुझे नहीं आगे जाने दे रहे, तो ये खुद छुपके से किसी गाड़ी के पीछे बैठकर फ्रंट लाइन पर पहुंच गए। और फ्रंट लाइन वालों को जब पता चला वो भी परेशान हुए, उन्होंने कहा पीछे जाओ मारे जाओगे। तो इन्होंने फिर गिरिया किया, कुछ कहा कि मुझे रहने दो मैं कुछ नहीं करता। बहरहाल हुआ ये स्टोरी ये हुई कि खुलासा ये कि ये अपने वाकई शुजा नौजवान था, पिक्चर से भी पता चलता और एज भी। तो ये जब अपने इनको वेपन नहीं दे रहे थे, ये चुपके से गए और इराकियों के 6 क्लाशनकोफ उनसे माल गनीमत लेकर आ गए। तो ईरानी हैरान हो गए कि ये क्या, ये तो बिल्कुल नौजवान था और गया है उनके लश्कर में, किसी तरीके से लेकर आ गया है और आकर कह रहा है कि ये देखो कि मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं बड़े बड़े काम कर सकता हूँ। जब उन्होंने ये देखा और ये इतना ज़्यादा इन्होंने इंसिस्ट किया, इसरार किया, तो फिर इनको वो वाला वेपन दे दिया गया और बताया गया कि इसको ऐसे ऐसे चलाना है। अब बड़े स्पीड से मैं जा रहा हूँ। अब जब क्योंकि फ्रंट लाइन थी, फ्रंट लाइन में आपको पता है कि ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है। और एक मौका ये आया कि जब ये जो भी फ्रंट लाइन पर मुजाहिद थे उनकी बड़ी तादाद शहीद हो गई, और जब शहीद हो गई तो ये पिक्चर आप देखिए कि इन्होंने अपने पूरे सीने के साथ ग्रेनेड बांध कर रखे हुए हैं, इन्होंने ग्रेनेड बांध के रखे हुए हैं पूरे सीने पर। ऐसा ही हुआ कि पूरे सीने पर ग्रेनेड बांधे हुए थे, पेट पर भी और दूसरे पीछे भी। और ये क्या कि
किया इन्होंने, इन्होंने कहा कि उस सद्दाम की आर्मी वाले जो टैंक आ रहे थे, और टैंकों की भी तादाद ज़्यादा थी, काफ़ी थी, यानी उसकी मुख्तलिफ तादाद लिखी गई है, इन्होंने यही समझा कि अब जो है अगर टैंकों ने गोलाबारी करना शुरू की तो बहुत ज़्यादा और ज़्यादा जो बचे हैं वो भी पीछे शहीद हो जाएंगे। ये नौजवान इसने अपने सीने पर भी और अपने हाथों पर पीछे भी सारा बांधे ग्रेनेड, और टैंक के छुप के टैंक के नीचे आ गए, उस टैंक को तबाह कर दिया, यानी टैंक को भी तबाह कर दिया। जैसे एक टैंक तबाह हुआ तो उस आर्मी ने, सद्दाम की आर्मी ने ये समझा कि यहाँ नीचे अंडरग्राउंड मीन माइनिंग लगी हुई है, वो मीन गुजारी जिसे कहते हैं कि बम लगे हुए हैं, और आगे अगर हम गए टैंकों के साथ तो हमारे सारे टैंक तबाह हो जाएंगे। तो उन्होंने फौरी तौर पर अपने आप को बैक ले गए, अकब नशीनी की पीछे ले गए। वो किस वजह से, इन्होंने तो अपना पूरा वजूद फिदा कर दिया, लेकिन उससे पूरे जो 10 15 20 टैंक थे उनका पूरे को आगे आने से रोक दिया, और यानी शहीद हो गए, शहीद हो गए। अब वो आप समझिए कि क्या बचता है इंसान का, ये अगली कैफियत है, गोइंग डाउन द टैंक। ये 13 साल का नौजवान टैंक के नीचे गया और उसके बाद सारा हमला पसपा कर दिया। अब उस जब ये खबर लोगों तक पहुंची और मीडिया पर नशर हुई कि एक 13 साल का नौजवान था, रुकने के बावजूद भी नहीं रुका, और उसने ये काम किया और आखिर पर आकर वो शहीद हो गया। जब इमाम हुमैनी को ये खबर दी गई तो उन्होंने ये कहा कि ये 13 साल का बच्चा नहीं है, ये 13 साल का हम सब का रहबर है, ये बच्चा नहीं था, ये हम सब का रहबर था ये। और इमाम हुमैनी को कहा गया कि आप इनके लिए कोई मैसेज दें। उन्होंने कहा कि मेरा कलम, उसमें क्या ज़रूरत है कि वो मैसेज दे इस मेरे रहबर के बारे में, ये मेरा रहबर है और हम सब का रहबर है, वो कि जिसने अपना वजूद सारा फदा कर दिया, और मैं उसके बारे में क्या लिखूं। यानी इस स्टेज पर था, अगरचे बालिग नहीं था, लेकिन फिर भी हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम की सीरत इसने प्रैक्टिकली समझी हुई थी और उस पर अमल किया था, इसलिए इस मरतबे पर फायज़ हुआ। अच्छा, अब जब इनकी खबर, आपको तअज्जुब होगा कि जब खबर इसकी शहादत की इसकी एक इमाम हुमैनी को पहुंची और मीडिया पर जब नशर हुई तो इनके माँ बाप को भी नहीं पता था। अब माँ बाप ने भी रेडियो से ही सुना, वहाँ बताया गया कि मोहम्मद हुसैन नाम का एक लड़का है, वो 13 साल का, उसने सारा सद्दाम की आर्मी का हमला पसपा कर दिया है और उसकी वजह से सद्दाम को शिकस्त हुई है। तो इसकी माँ खाना खा रही थी, जैसे ही लुकमा मुंह में लेने लगी वो रेडियो से खबर सुनी, उनके हाथ से लुकमा गिर गया। तो इन्होंने कहा कि वो मेरा बेटा ही है, वो मोहम्मद हुसैन यानी फामीदे ही है। तो उसके बाप ने कहा नहीं, और भी बहुत से मोहम्मद हुसैन हो सकते हैं। माँ ने कहा नहीं, मेरा दिल गवाही दे रहा है कि मेरा बेटा ही शहीद हुआ है। और उसके बाद से उसके बारे में ये सब बुक्स में लिखा है कि उसके बाद से उसकी माँ का गिरिया नहीं रुका, बहुत रोती रही, बहुत रोई, उस टाइम भी, उसके बाद भी, कितने अरसे तक। फिर एक रात ख्वाब में शहीद फामीदे अपनी माँ को ख्वाब में आए, कहा है माँ क्यों रो रही हो, मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास हूँ, मैं इतनी अच्छी जगह पर हूँ, और वहाँ से मैं आपके लिए और अपने बाबा के लिए दुआ करता हूँ, आप क्यों रोती हो, आप क्यों गिरिया कर रही हो। जब माँ ने ये ख्वाब देखा तो कहते हैं कि उसके बाद से माँ ने गिरिया करना छोड़ दिया, कि उसको एक अजीब, उस ख्वाब की वजह से एक ताकत और एक एनर्जी मिली इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के तुफैल। ये देखिए ये 13 साल का नौजवान और किस लेवल पर था। अब जो आखिरी चीज़ आपकी खिदमत में अर्ज़ करने लगा हूँ वो इस शहीद की वसीयत है। मैं बहुत स्पीड से आया हूँ ताकि वो रुकूँ नहीं, आज लंबा ना करूँ। विल ऑफ शहीद फामीदे, अगर आप इस शहीद की वसीयत सुने आप मेरे साथ तो आप हैरान हो जाएंगे कि 13 साल का बच्चा और उसने वसीयत क्या की थी शहादत से पहले। सुनिएगा, सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये आखिरी है जो वसीयत पढ़ के बात ख़त्म करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले एक हदीस इसने लिखी है शहीद फामीदे ने, शायद आप लोगों में से भी साला साल गुजर गए हों, ये हदीस भी ना सुनी हो किसी ने। ये हदीस बहुत खूबसूरत हदीस है, और शहीद फामीदे 13 साल में ये वसीयत में ये हदीस लिख रहे हैं।
मन तलबनी वजदनी व मन वजदनी अरफनी व मन अरफनी अशकनी व मन अशकनी अशक्तुहु व मन अशक्तुहु कतलतु व मन कतलतु फअलैया दियतु फअला दियतु व मन आला दियतु व अना दियतु। ये हदीस है और हदीस कुदसी है, पता चल रहा है। मतलब इसका क्या है? मतलब इसका यह है कि अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है, हदीस कुदसी वो होती है कि जो कुरान है अल्लाह की किताब है, कलाम खुदा है। हदीस कुदसी भी हदीस से खुदा यानी खुदा की तरफ से बयान करता है, लेकिन इसको रसूल या इमाम ने बयान किया होता है कि अल्लाह यूँ फरमा रहा है। वो मतलब क्या है? खुदा तबारक व तआला कह रहा है कि जो भी मुझे ढूंढेगा मैं उसे मिल जाऊँगा, जो भी मुझे तलाश करेगा मैं उसे मिल जाऊँगा, और जिसको मैं मिल जाऊँगा उसके बाद वो मेरा दोस्त बन जाएगा। जब मेरा दोस्त बन जाएगा आहिस्ता आहिस्ता मेरा आशिक हो जाएगा। जब मेरा आशिक हो जाएगा तो फिर बाद में मैं उसका आशिक हो जाऊँगा। जब मैं उसका आशिक हो जाऊँगा तो मैं उसे शहादत के मर्तबे पर फाइज़ कर दूँगा। जब मैं उसे शहादत के मर्तबे पर फाइज़ कर दूँगा तो फिर उसका इंतकाम भी मैं खुद खुदा लूँगा, मैं उसका खून बहा लूँगा, मैं उसका इंतकाम लूँगा। ये यानी वही अस्सलाम वालेकुम या सार अल्लाह है वबन सारी सार अल्लाह, यानी जिसके खून का खून खुदा होता है। यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खून खुदा है। क्या मतलब? खुदा का तो खून नहीं होता, खून तो जिस्म का होता है, खुदा तो जिस्म नहीं है। खून खुदा का मतलब यही है, सार अल्लाह का मतलब यही है कि जिसके खून का इंतकाम खुद खुदा तबारक व तआला लेगा। ये हदीस शुरू में इस 13 साल के बच्चे ने लिखी। उसके बाद सुनिए, ये वसीयत में अपनी लिखता है बच्चा कि मेरा हदफ जंग पर जाने का ये था कि मैं अपने कानों से आज भी हल मिन नासिरी यंसुरुनी की सदा सुन रहा था। कैसे हो सकता है कि मैं आज भी ये सदा सुनूं और ना जाऊं जंग पर? और फिर ये जवान कहता है कि मेरे में कुदरत थी, अगरचे मैं बालिग नहीं हूँ लेकिन फिर भी मेरे में कुदरत थी कि मैं जाकर इस्लाम का दिफा करूँ, इसलिए मैं गया हूँ। और फिर ये लिखता है कि मुझे ये उम्मीद है कि एक वक्त आएगा कि मेरी वसीयत, ये मफहूम ये है कि मेरी वसीयत दूसरी उम्मतों तक, दूसरे लोगों तक, दूसरी कौमों तक पहुँचेगी और वो बेदार होंगे और वो ही ज़हूर का पेश खैमा होगा। फिर ये लिखता है नौजवान कि मैं अपने माँ बाप से माफ़ी चाहता हूँ कि मैं उनको नाराज़ करके आया हूँ। ऐसा ना हो कि वो मेरे से नाराज़ हों, वो मेरे से खुश हो जाएं, वो मेरे से नाराज़ ना हो, लेकिन मैंने अपने माँ बाप को भी छोड़ दिया इस्लाम के लिए, माल को भी, जान को भी, सारी चीज़ों को कुर्बान कर दिया है। क्यों? क्योंकि ये कहता है कि मैं दो चीज़ों का आशिक हूँ, एक अपने वक्त के इमाम का, इमाम ज़माना जलाल तआला फरजुल शरीफ का, और दूसरा खुदावंत तबारक व तआला का। जब मैंने उनका आशिक हो गया हूँ तो अब मेरे दिल से सब चीज़ें निकल गई हैं, फ़कत उन्हीं की मोहब्बत रह गई है। और जब उन्हीं की मोहब्बत मेरे दिल में रह गई है तो मैं ये समझता हूँ कि मैं अपने हदफ यानी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में पहुँच कर यह हदफ हासिल कर लूँगा। मेरा इसके अलावा और कोई मकसद नहीं है जंग पर जाने का। ये 13 साल का नौजवान ये वसीयत लिखता है। और आप तवज्जो फरमाइए कि इंसान बाज़ औक़ात मारिफत के, ईमान के इस लेवल पर पहुंच जाता है कि शायद 100 साल बूढ़ा भी इस मारिफत पर ना पहुंचे। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि खुदा तबारक ताला हम सब को भी इन शहीदों की वसीयतों को पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद।